جب ہم بیوروکریسی کی بات کرتے ہیں یہ ہماری سوسائٹی کے بہت افلوئنٹ لوگ ہوتے ہیں واٹ کائنڈ آف ڈپریشن انگزائٹی دے گیٹ انٹو جس کی وجہ سے شاید یہ سٹیج آتی ہو وہ ایک بہت لگزریس لائف جی رہے ہوتے ہیں بٹ آئی تھنک دیر از اے ویکیوم جو سوسائٹی میں ان ڈیو ایکسپیکٹیشنز ہیں لوگوں کی جہاں پہ اگر وہ ڈلیور نہیں کر سکتا ڈو یو تھنک کہ اس سے بھی اس پہ پریشر بلڈ ہوتا ہے ان کو خوب سے خوب تر کی تلاش میں دے آر ایکچولی لوزنگ دیئر سیلفز نیمز میں یوزلی ایک دن کے اندر 6 سوسائیڈل کیسز آتے ہیں پیپل ڈونٹ ٹرسٹ اینی ون تو وہ ڈاکٹر کو بھی ٹرسٹ نہیں کر رہے ہوتے وہ کنسلٹنٹ کو بھی ٹرسٹ نہیں کر رہے ہوتے کہ ہائے ہم نے یہ بتا دیا تو یو نو ہم ویک لگیں گے پچھلے دنوں ایک ینگ پولیس آفیسر انہوں نے سوسائڈ کمٹ کر لی اینڈ اٹ واز ویری سیڈ یہ کوئی نیا واقعہ نہیں ہے اگر ہم پاکستان کی بیوروکریسی میں دیکھیں اور پاکستان پولیس سروس میں دیکھیں تو یہ پانچواں چھٹا واقعہ ہے کہ جہاں پہ آفیسرز نے کمیٹڈ سوسائڈ اس کی ریزن کیا ہے یہ ٹرینڈ باہر کے ممالک میں تو ہم دیکھتے ہیں اور اگر ہم آج ہی دیکھیں تو نیو جرسی میں ایک پولیس آفیسر نے جہاں پہ گاڑی اس کے کنٹرول سے باہر نکلی ہے اینڈ ہی اسمیشڈ ہز کار انٹو ٹو ادرز اس کے بعد اس نے خودکشی کر لی وہاں پہ بہت زیادہ ٹرینڈ ہے ہمارا کلچر ڈیفرنٹ ہے ہماری روایات ڈیفرنٹ ہے ہم ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں اس طرح کی انگزائٹی اور ڈپریشن میں نہیں جانے دیتے لیکن انفارچونیٹلی دس ٹرینڈ از آن دا رائز اس کو ہمیں ڈیٹیل میں ڈسکس کرنا ہے کہ اس کے پیچھے محرکات کیا ہیں اور میرے ساتھ بی جی فاؤنڈیشن کی کو چیئر اینی موجود ہیں ان کی بہت نظر ہوتی ہے ایسے سوشل ایشوز پہ اینی تھینک یو ویری مچ نیمس میں یوزلی ایک دن کے اندر 6 سوسائیڈل کیسز آتے ہیں میو ہاسپٹل کے اندر 4 سوسائیڈل کیسز آتے ہیں یہ جو ٹرینڈ بڑھتا جا رہا ہے آپ اس کے پیچھے کیا محرکات سمجھتی ہیں ریزنس ہیں آئی تھنک جو بھی آپ امیریکا کی بات کر رہے تھے ایوری آور 10 پیپل کمٹ سوسائڈ ان امیریکا رائٹ اٹس دا ہائیسٹ وہاں پہ ہائیسٹ ریٹ ہے آئی تھنک بہت زیادہ سوسائڈل ریٹ بڑھتا جا رہا ہے بیکاز آف مینٹل النس دیر آر لائک ڈفرنٹ ایشوز گوئنگ آن ود ان اے پرسن اینڈ یو کانٹ ٹیل کہ یہ سوسائڈل ہے یا نہیں ہے اٹ ٹیکس فیو منٹس اور مے بی این آور ٹو ڈیسائڈ فار اے پرسن لیکن اس اسٹیج تک آنے کے لیے آپ کو ایک بلڈ اپ ہوتا ہے exactly. یہ نہیں ہوتا کہ فرام نو ویئر آل آف سڈن آپ پہ یہ ایک کیفیت طاری ہو جائے مجھے جو جاننا ہے کہ جب ہم بیوروکریسی کی بات کرتے ہیں یا پولیس سروس میں جو آفیسرز ہیں ان کی بات کرتے ہیں تو اینی یہ ہماری سوسائٹی کے بہت افلوئنٹ لوگ ہوتے ہیں ان کے پاس ریسورسز بھی ہیں اگر کہا جائے تو ہمارا جو سوسائٹی کا اپر اسٹارٹر ہے What kind of depression, anxiety they get into جس کی وجہ سے شاید یہ سٹیج آتی ہو بیسکلی نا وہی بات آ گئی کہ دے ڈونٹ ٹاک اباؤٹ دیئر پرابلمس بیکاز وہ ایک ایسی پوزیشن پہ ہوتے ہیں کہ جہاں پہ وہ بات کرنا چاہیں بھی تو نہیں کر سکتے بیکاز ان کی پوزیشن افیکٹ ہوتی ہے مے بی دے ہیو فیملی ایشوز مے بی ان کا اسٹریس لیول فائنینشیل ہو فائنینشیل تو نہیں ہو سکتا بیکاز وہ ایک بہت لگزریس لائف جی رہے ہوتے ہیں بٹ آئی تھنک دیر از اے ویکیوم When you get to a position, you can't live a normal, وہ شاید ان کی نارمل زندگی نہیں ہوتی اچھا مجھے اگر میں اگر ہم فائنانشیل سائڈ پہ ہی دیکھنا چاہیں تو ہمارے یہاں پہ دو طرح کے لوگ ہیں بعض لوگ ہیں جو بہت ایماندار ہیں وہ اپنی جو ان کی سیلری ہے یا جو ان کے جو پرکس ہیں اس کے اندر رہ کے اپنی لائف گزارنا چاہتے ہیں بعض ایسے ہیں جن کی لائف میں اور ذرائع سے بھی آمدن آ رہی ہوتی ہے جو فیملی کی ایکسپیکٹیشن ہے جب آپ کمپیریٹیولی دیکھتے ہیں کہ آپ کے بچے شاید ان سکولوں میں نہیں جا رہے آپ کی بچیاں وہ اس طرح کے بیگ کیری نہیں کر رہے آپ کی فیملی کو اس طرح کی ہالیڈیز نہیں مل رہی ڈو یو تھنک اٹس اندر امپورٹنٹ فیکٹر جس سے پریشر بڑھتا ہے اٹ از ون آف دا میجر فیکٹرز بیکاز وی ناٹ کنٹینٹ ود واٹ وی ہیو اتنی ریٹ ریس ہے اینڈ پیپل ہیو بیکم سو مٹیریلسٹک کہ ان کو خوب سے خوب تر کی تلاش میں دے آر ایکچولی لوزنگ دیئر سیلوز اگر ان کے بچوں کے پاس وہ بیگز نہیں ہیں انسٹیڈ آف یہ جو نارمز ہیں ہمارے ہم ان پہ کمپرومائز کرتے ہیں ہم بہت ساری چیزیں کر رہے ہیں جو ٹھیک نہیں ہیں سو وی ناٹ کنٹینٹ ایز ہیومن بینگس ٹھیک ہے لیکن مجھے اس سے ہٹ کے اگر ہم دیکھیں یہ تو ایک فائنینشیل سائڈ ہم نے دیکھ لی جو سوسائٹی میں ان ڈیو ایکسپیکٹیشنز ہیں لوگوں کی آپ اپنے کام لے کے چلے جاتے ہیں آپ کا کوئی دوست رشتہ دار اگر کچھ ایسی پوزیشن میں ہے تو آپ کی ایکسپیکٹیشن کا لیول بہت بڑھ جاتا ہے
जहां पे अगर वो डिलीवर नहीं कर सकता, डू यू थिंक कि इससे भी उस पर प्रेशर बिल्ड होता है? बिल्कुल होता है, इससे भी उस पर प्रेशर बिल्ड होता है, प्लस उसको अपने हायर ऑफिशियल्स का प्रेशर भी होता है, उसको घर का प्रेशर भी होता है, जो रिश्तेदार हैं वो फिर बेसिकली नो यू कम बैक होम आफ्टर अ लॉन्ग डे, वही बातें सुनने को मिलती हैं, वो एक स्ट्रेस लेवल इंक्रीज करता है इट सेल्फ. पुलिस हो गई, इस तरह की जो जितनी जॉब्स हैं दे आर वेरी स्ट्रेसफुल, दे आर नॉट ईजी जॉब्स, सो वो एक बहुत वैसे हाई लेवल ऑफ स्ट्रेस में रह रहे होते हैं. ठीक है, आप चूंकि काफ़ी सोशल वर्क करती हैं, मैं ये जानना चाहता हूँ कि हमारी जो वर्क प्लेस है इसमें कोई ऐसा है जहाँ पे कुछ इनको इनको मदद के लिए कुछ ऐसे लोग मौजूद हों जो मेंटोरशिप करें इनकी, इनको बताएं कि इस तरीके से आप अपना स्ट्रेस जो है इसको ईज आउट कर सकते हो? बिल्कुल होना चाहिए, वही जो कॉन्सेप्ट हमने एक दफ़ा पहले भी डिस्कस किया था मेंटल हेल्थ पे, एक काउंसलर जैसे स्कूल्स में काउंसलर्स चाहिए, इस तरह ऑफिसर्स में हायर ऑफिशियल्स के लिए भी देर शुड बी अ वे आउट जिसपे वो अनवाइंड करें, मे बी दे कैन डिस्कस, बिकॉज वो इस पोजिशन पर ना दे पीपल डोंट ट्रस्ट एनीवन, तो वो डॉक्टर को भी ट्रस्ट नहीं कर रहे होते, वो कंसल्टेंट को भी ट्रस्ट नहीं कर रहे होते कि हाय हमने ये बता दिया तो यू नो हम वीक लगेंगे. ठीक है, इट्स नॉट अबाउट द वीकनेस, इट्स अबाउट योर हेल्थ. यानी कितना ज़रूरी है कि हम तमाम लोगों की ज़िंदगी में जहाँ कहीं भी हैं और जिस तरह का भी काम कर रहे हैं कि हमारी ज़िंदगी में बहुत करीबी एक तो दोस्त होना बड़ा ज़रूरी है, जहाँ पे आप कैथारसिस कर सकें, वेंट आउट कर सकें, अपने दिल की बातें कर सकें, बिकॉज मेरा ख्याल है कि एक स्टेज ऐसी आती है जहाँ पे आप वेंट आउट नहीं कर पाते तो वो सब कुछ बिल्डअप होता है एंड यू कोलैप्स, यू लूज कंट्रोल ऑफ योर सेल्फ. एग्जैक्टली, और वो दोस्त जो होने चाहिए वो जजमेंट के बगैर होने चाहिए. वो जजमेंट बहुत करते हैं, क्या करें इनका, आप बताएं तो वो जजमेंट करेंगे, फिर परहैप्स दे कांट कीप दोस थिंग्स टू देमसेल्व्स आल्सो. या इट इज लाइक दैट, यू नो इट्स यू नो देयर नॉट, हर बंदा अपने अपने पर्सपेक्टिव से देखता है, नोबडी इज राइट or wrong, but judgment is also a thing जो लोग बहुत आसानी से pass out कर देते हैं, बहुत आसानी से बोल देते हैं, उनको उनको पता भी नहीं होता कि वो उससे किसी और को कितना damage कर रहे हैं. Right. So I think दोस्त होना बहुत ज़रूरी है, loyal दोस्त होना, बेशक एक दोस्त हो लेकिन ऐसा दोस्त हो जो आपको किसी भी जजमेंट के बगैर. लॉयल्टी कहाँ से मिलेगी, कहाँ से ढूंढेंगे वो लॉयल्टी? 99 15 साल बाद लोगों का पता चलता है कि वो लॉयल नहीं रहे. 99% नहीं होता, बट 1% कहीं ना कहीं मिल ही जाते हैं, हमारे जैसे लोग भी तो है ना दुनिया में. अच्छा ठीक है, अच्छा मुझे ये बताएं कि पिछले दिनों सिंध में एक लड़का था, उसने खुदकुशी की और वो पाकिस्तान का पहला वाकया था जहाँ पे उसने लाइव स्ट्रीमिंग की अपनी खुदकुशी की. उसने वाइल ही वाज कमिटिंग द सुसाइड तो उसने बताया कि मुझे मोहब्बत थी, नाकामी हो गई, मैं मरना नहीं चाह रहा था, मर रहा हूँ, और द लाइव स्ट्रीमिंग वेंट ऑन टिल द टाइम ही डाइड. एक्चुअली दैट्स वेरी सैड. टेक्नोलॉजी इट इज अ लॉट ऑफ टेक्नोलॉजी, देयर इज अ लॉट ऑफ डिप्रेशन गोइंग ऑन ऑल ओवर. और ये जो मोहब्बत को लोगों ने मजाक बनाया ना कि मोहब्बत नहीं मिल सकी और मैं जान दे रहा हूँ, they need to think straight, they're leaving a whole family behind, wo pure ke pura khandan tabah karke ja rahe hain. lekin any statistic ye hai ki hamare yahan pe jo jitni bhi suicides ho rahi hain usme agar hum dekhe to 80% wo log hain jinka age group jo hai wo 20 se 30 ke darmiyan hai. aur ye 20 aur 30 ke darmiyan aapko kya depression ho sakti hai, mohabbat hi hogi na. और मर्द हैं, मैं मर्दों की बात कर रहा हूँ, खवातीन की जो जो सुसाइडल टेंडेंसी है वो 30 से बाद की है. 30 तक आप लड़कियां जो कुछ नहीं करती हैं, आप करवाती हैं उसके बाद करती हैं. नहीं नहीं नहीं, हम पहले भी नहीं करवाते, और आई डोंट नो, मैं सबके बारे में नहीं बोल सकती हूँ, बट आई थिंक कि जो एक हमारा टैबू है ना कि आदमियों को बोलने नहीं दिया जाता और आदमियों को बचपन से कहा जाता है कि रो मत, यू आर अ वेरी स्ट्रांग पर्सन, तो वो इतना बिल्डअप हो जाता है उनके अंदर टू एक्ट एज अ स्ट्रांग पर्सन एंड हेड ऑफ द फैमिली, और भाई है तो वो रो नहीं सकता. औरतें तो रो पड़ती हैं, औरतें सेंसिटिव होती हैं, बट मर्द भी सेंसिटिव होते हैं. आप किसी मर्द की सुनो तो सही, किसी को बैठ के समझो तो सही. सो मे बी यू नो थोड़ी सोसाइटी में चेंज आ जाए, एक उनको स्ट्रॉन्ग फिगर बनाओ. है ठीक है वो स्ट्रॉन्ग होते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि वो रो नहीं सकते या वो अपने दिल की बात नहीं कर सकते या वो सेंसिटिव नहीं है. आप मर्द की एक सुनो तो वो आपकी 10 सुनेगा. ठीक है, डिप्रेशन हमने आइडेंटिफाई किया कि इज द मेन रीजन, एंग्जाइटी इज द मेन रीजन, लेकिन स्कूल गोइंग बच्चे जो हैं, हमने देखा पिछले एक साल में जो 2019 था, जो काफ़ी सारे केसेस हुए लेकिन जो हाईलाइट हुए उसमें ड्रग्स की वजह से देखा हमने कि बच्चे दे लॉस्ट देयर लाइफ. आई विल कॉल इट अ सुसाइड आल्सो इन अ वे, नोइंग के अगर आप ज़्यादा ड्रग्स ले रहे हो तो इट्स नॉट गुड. इसको कैसे रोकेंगे, क्या बनेंगे? मैंने पहले भी बोला था, वी नीड टू डू अ प्रॉपर क्रैक डाउन ऑन स्कूल्स, वी नीड टू चेक, पेरेंट्स नीड टू पे अ फुल अटेंशन टू द किड्स, क्योंकि उनको
बच्चों को इतना खुला छोड़ दिया जाता है और उन पे कोई चेक एंड बैलेंस नहीं होता, जिसकी वजह से दे गेट इन टू ऑल सॉर्ट्स ऑफ ड्रग्स एंड एवरीथिंग. और इतनी ज़्यादा रेशियो बढ़ती जा रही है बिकॉज एक्सेस है, ड्रग्स मिल रही हैं आसानी से, पैसे दे रहे हैं घर वाले, एंड दे थिंक इट्स कूल. इट्स नॉट कूल, इट्स प्लेइंग विद योर लाइफ. यू गेटिंग एडिक्टेड टू समथिंग जो आपकी सेहत के लिए हार्मफुल है, आपके माइंड के लिए हार्मफुल है. और यही होता है, उनको पता नहीं होता, वो एक फ्लो में करी जाते 17-18 साल के होते हैं. एंड यू नो व्हेन यू आर एट दैट एज, आपको लगता है आपको सब कुछ पता है, ठीक है. एंड वो एक टाइम आता है कि आप करते करते यू ओवरडोज एंड देन यू राइट. एंड ये भी कहा जाता है कि जो लोग सुसाइड कमिट करते हैं या अटेम्प्ट करते हैं, उनके इर्द गिर्द के जो लोग हैं, जो उनके कोलीग्स हैं या फैमिली मेंबर या फ्रेंड्स हैं, दे आर द हाई रिस्क सुसाइडल केसेस आल्सो. क्या वो एक इन्फ्लुएंस कर रही होती है, क्या है? इट्स एन एनवायरनमेंट. जितना हम लोगों ने मेंटल हेल्थ पे काम किया या जो मैंने समझा है और जितना मैंने रिसर्च किया, उसके अंदर इट्स द एनवायरनमेंट. दैट एनवायरनमेंट इज एट टाइम्स सो ग्लूमी, सो डिप्रेसिंग, क्योंकि जो एनर्जीज होती है ना वो ट्रांसफर होती है, द वाइब्स ट्रांसफर. अगर एक बंदा बहुत ही लो है इन लाइफ एंड ही इज ऑन द नेगेटिव पार्ट और वो सिर्फ नेगेटिविटी में जाएगा, तो वो आपको भी पुल डाउन करेगा. ही विल नेवर और शी विल नेवर अपलिफ्ट यू. ठीक है तो वो जो एनवायरनमेंट होता है वो इतना ग्लूमी होता है कि वो आपका स्ट्रेस लेवल डबल हो जाता है और आप और एक सैड वर्जन बन जाता है. अच्छा, एक डॉक्टर से मैं पूछा था, वो मुझे बता रहे थे कि जो सुसाइडल अटेम्प्ट में जो सर्वाइवल जो होता है, वो नहीं चाहते कि उनके फैमिली मेंबर्स को इसका पता चले, उनके बच्चों को पता चले. Why? क्या इसको नहीं बताना चाहिए या बताना चाहिए कि ये इसमें टेंडेंसी है, इसको रोको यार? बिल्कुल बताना चाहिए. आई थिंक कि अगर आपका कोई दोस्त आपको कोई कमेंट देता है कि अच्छा यार फिर मिलेंगे या जिंदगी, यू नो इफ यू थिंक ही इज डिप्रेस्ड, यू नीड टू सिट डाउन एंड टॉक टू हिम. बताना चाहिए, ताकि उनकी बेसिकली वो इसलिए नहीं बताते क्योंकि कोई मानता ही नहीं है. डिप्रेशन को लोग अभी तक एक्सेप्ट कर ही नहीं रहे, दे थिंक ये कुछ होता ही नहीं है, ये एक सीरियस प्रॉब्लम है. वो डरते हैं कि अगर हम उन्हें ये बताएंगे तो वो तो हमें पागल समझेंगे, वो हम पे हंसेंगे. एनी 34% ऑफ आर पॉपुलेशन, जो नंबर्स हैं मुख्तलिफ जगहों से जो मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन ने कलेक्ट किए हुए हैं, ये वो लोग हैं जो एंग्जाइटी और डिप्रेशन से सफ़र कर रहे हैं. लेकिन एंग्जाइटी और डिप्रेशन डजंट मीन कि यू कमिट सुसाइड. एक्चुअली जो एक स्टेज सुसाइडल जहाँ पे आप ये समझते हैं कि आप उस स्टेज पे पहुँच गए, उस पॉइंट पे पहुँच गए वेयर यू कैन कमिट सुसाइड एक्चुअली, उसकी सिम्टम्स क्या हैं? कहाँ पे आइडेंटिफाई किया जाए कि ये बंदा जो मेरे इर्द गिर्द है ये डिप्रेस तो था लेकिन ये खुदा नखास्ता सुसाइड कमिट कर सकते हैं? उसकी एक्शंस बोलते हैं. आप देखिए, 3-4 किस्म की प्रॉब्लम्स होती हैं. अगर जो सुसाइडल टाइप पे जा रहे होते हैं, कई दफ़ा तो बिल्कुल आपको पता नहीं चलता, दे डोंट हैव एनी इंटरेस्ट इन लाइफ. सो हम लोगों को चाहिए कि हम उसको बहुत गौर से देखें और उसको एड्रेस करें, उनके साथ भी बात करें. आप क्या समझती हैं, जिस तरह हमने बात शुरू की कि ये हमारा एक ब्यूरोक्रेटिक सर्कल जो है वहाँ पे जो टेंडेंसी ऑफ कमिटिंग सुसाइड ये बढ़ती जा रही है? वैसे भाई दफे पॉलिटिशियन में मुझे नजर नहीं आ रही, मैं चाहता हूँ उधर अल्लाह ना करे कभी हो, लेकिन हो जाए तो बेहतर है. ये बेहतर लूजिंग बेटर पीपल एक्चुअली, बिकॉज उनकी वजह से राम लोग खुदकुशी कर रहे हैं ना. अच्छा उनकी वजह से आवाम कर रही है, ठीक है. वैसे ऑन अ लाइटर नोट, हमें वहाँ पर नजर नहीं आती, वहाँ पर मुझे कोई आज तक याद करने दी कोई पॉलिटिशियन किसी ने कोई खुदकुशी की नहीं है, क्योंकि पावर का नशा बहुत होता है ना. देयर लाइक ऑन द सेवंथ स्काई, तो उनके वो तो उस वक्त पावर में है, देयर द किंग्स, सो उनकी वजह से लोग कर रहे हैं. बिल्कुल ठीक है, थैंक यू वेरी मच एनी, बहुत शुक्रिया. और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था हम डिस्कस करते हुए, इट वॉज वेरी सैड एक्चुअली लूजिंग अ यंग ऑफिसर एक्चुअली. और फिर तमाम जो कुलीग और दोस्त जो उसको जानते थे और जो बाकी तमाम लोग जो गुज़श्ता चंद एक सालों में हु लॉस्ट देयर लाइफ्स एक्चुअली, देयर इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट विच वी मस्ट फोकस. हमें अपने हद तक कोशिश करनी चाहिए कि लोगों को हम रिलैक्स करें, उनके साथ एक अच्छे प्लेजेंट माहौल में रहें. और गवर्नमेंट को वर्क प्लेसेस पे कोशिश करनी चाहिए कि साइकेट्रिस्ट और साइकोलॉजिस्ट जहाँ कहीं भी चाहिए हों उनकी अवेलेबिलिटी को इंश्योर करें. जो टेंशन है इट कैन लीड टू लूजिंग इंपॉर्टेंट पीपल विच आर एसेट फॉर आर नेशन, फॉर द फैमिलीज आल्सो. वी मस्ट टेक केयर ऑफ देम, इंस्टेड वी लूज देम. थैंक यू.